तेरे भैया तू दे बेटा, ए देख रहा इधर तो भाई तू दे रे, बोलूआ तू दे, ये देगा दे बेटा, तेरे भैया नाटक मत कर, प्यार से 10 दे दे, पकड़ दूंगा तो 50 रुपए लेगा, तू दे रे डोलुआ। किस चीज के दूं? किस चीज के दूं? अरे त्योहार चल रहा है, किस चीज के देगा? नहीं है मेरे पास। है ना, ले ले मेरे से 10 पाँच चाय पी ले। 10 नहीं चाहिए, 100 चाहिए। 100 तो कहाँ से लाऊं? 100 तो मेरे पूरे दिन मांगने में हो जाएगा। 100 रुपए में दिल कमजोर हो जाएगा क्या? और 10-20 मांग ले, कोई दे देगा, 150 कौन देगा? लाओ 20। हल्के में ले रहे होगा मुझे? ना ना लेकिन क्यों ले जाऊं? ताऊ मुझे हल्के में ले रहे थे। ना ना बैठे बैठे 20 रुपए है ना। हाँ ये बोल रहा है इन लोगों के गए और मेरे पास आ गए, ये क्या करा मैंने, मुझे समझ नहीं आ रहा। सब हंस रहे हैं देखो यहाँ पे। धंधा कभी जोश में नहीं करना चाहिए, वो जोश में धंधा कर रहा था इसलिए नुकसान हो गया उसका। वो जिस सबसे कमा रहा है तो तुमने इनसे ले लिया तो कौन सा